अस्सलामुअलैकुम भाईजान। तो आप चेक कर सकते हैं, हमने जोड़ी ब्रीडिंग पे लगाई हुई है माशाल्लाह से। आप चेक करें कैसी जोड़ी है। तो बाकी कमेंट में बताएं कि जोड़ी आपको कैसी लगी, और इंशाल्लाह इसके बच्चे आएंगे तो इंशाल्लाह हम उनको सेल भी करेंगे। और जिस भाई को चाहिए हुए तो हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको हम अच्छी कीमत में इसके बच्चे देंगे। फ़िलहाल आप जोड़ी चेक करें कैसी जोड़ी है।